हेलो गाइस, तड़के की राम राम सभी ने। कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सभी मस्त होंगे। तो भाई आज काफ़ी सारा काम है। तो सबसे पहले तो नहाना धोने का काम। देखो भूतिया शकल हो रही है, क्या हो रहा है। और नहा धो के बहुत सारा काम पड़ा है, वो करना है। सबसे पहले तो नहाना धोना, और उसके बाद सेकंड काम हमारा एक तो शॉर्ट्स बनाओगे दोनों नहा धो के। और नंबर 3 काम ये देखो, काम हमारा ये नंबर 3 काम भाई। 1 2 3 3 4 4 5 6 6 7 7 8 8 9 10 तो ये पूरे भाई 10 प्रोडक्ट का रिव्यू आना हो रहा है। तो रिव्यू आओगा दूसरे चैनल पर भाई, रिव्यूज बाय सीमा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अपने। उस चैनल ने भी सब्सक्राइब कर दियो भाई, उस पर भी काफ़ी अच्छे अच्छे रिव्यू आते रहेंगे प्रोडक्ट्स के। और दोनों चैनल ने खूब सारा सपोर्ट और अपना प्यार बनाए रखियो। खूब सारा प्यार बनाए रखियो ना वैसे। नीचे हो जा, धरती में गाड़ी दे ना थोड़ा। नीचे तो खुरच देना मैंने, नीचे तो थोड़ा बुढ़े लागोगे फिर। तो भाई उस चैनल ने भी खूब सारा सपोर्ट बनाए रखियो, और उस पर भी बहुत अच्छे अच्छे आओगे। और नंबर 3 काम हो गए हैं, तो चौथा काम आओगा ना तो होगा। एक तो शॉर्ट्स हो गया रिव्यू करना, और फिर रील भी तो रहेगी इंस्टा पे। तो इंस्टा पे रील बनानी भाई, ये काम है। और फिर उसके बाद घर का बच गया भावे, इतने सोन लग रही इतने इन्हें थोड़ा थोड़ा कर ले के। मेरा फैशन देखो, मैं तो सतरंगी बन रही हूँ। 1 कलर 2 कलर 3 कलर 4 कलर 5 कलर और 6 कलर। 6 रंग, 7 रंग तो फिर भी नहीं हुए। 7वां रंग मेरा भाई के करण मंड रही है। सबसे पहले तो पीछे काला तो बंद कर दे, और दुकान से खोल मेरे रही सिर है। बना लगता नहीं नहीं, इसलिए कर ले रहा है। मेरा तो सर फुटा कि इसमें परचूनी की दुकान से खोल रखी है। तो अब दिखाता हूँ सबसे जरूरी चीज भाई, ये कर्ण मंडरिया देख। यह बनावा है अपनी रेसिपी ना कह सकते इसने। ये देखो भाई, इसको कहते हैं अमरूद। और ये अमरूद धर दिया आग के भीतर। और जो फुटेंगे पटाखे, पटाखे फूटेंगे। ज़ूम आउट देखो। क्या कर दिया यो। अमरूद ना बोलूं हूँ, क्योंकि मेरी नानी नु कहा करती कि अमरूद भून के खाने से खांसी ठीक हो जाती है। हाँ, खांसी जुकाम हो रहा है, घना करड़ा ठंड का मौसम चल रहा है, हम भी बचे रही हो। और किसी का हो रही हो तो यह ट्रिक यूज करके पुराने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है बुरा हुआ अमरूद खाने से। हाँ है ना, पता नहीं आपको, पर मेरी नानी कहा करती बेटी अमरूद भून कर खा ले गैस पे। सही अब है। मेरी नानी इस दुनिया में नहीं है, पर उनके ये नुस्खे अभी भी इस दुनिया में हैं। वेरी गुड। क्या कर रहे हैं नानी के नुस्खे, गूगल पे भी सर्च कर आ रहा है नानी के नुस्खे। सच्चे में सही हो गया वो। पानी लग रहा है इसका, देखो बुलबुले बिल्कुल गर्म हो जाए, उससे गरम गरम ही खाना होता है। सही है। वैसे तो इसमें रात में खाया ना सोती आना, एक रात में खाऊंगी और एक ही खाऊंगी। 2 अमरूद खो करूंगी आज। खा भी लेगी तो इसने। बहुत टेस्टी लगेगा ये। मेरे को तो खाया जा, बहुत टेस्टी लगेगा सच्ची। सामने बताइए भाई किस साला 11 पुण्य और अमरूद किसने खाया है। मैंने तो खाया नहीं, अपनी से ही बताऊं, मैंने आज तक नहीं खाया। और पुण्य भी कुकर करे, मैंने फर्स्ट टाइम देखा पुण्य भी कुकर करे। जय तो मैंने तो थोड़ा सरप्राइजिंग सा लगा, मैं कल चल व्लॉग का पार्ट बनाते हैं इसको। दे फेंक दिया मुंह नीचे गिर दे, उन्हें ठाका के खिड़की में गए। नीचे ताऊ बीड़ी पिया रहा उठा लेगा। सुट्टे ला रहा है नीचे। फिर कौन सा गलत की है, सही है तो बात की है, ताऊ तो हमारा। अंकल बोलते हैं, अंकल दिल्ली में आप। अरे फिर अपनी लैंग्वेज में तो हम तो तवे कहोगे, उस तो बोलना होगा तो उस तो रह जाकर अंकल ही कहोगे। राम राम ताऊ ने कहो, नमस्ते अंकल। नमा राम राम कहा रूमा राम राम अंकल। मैं अंकल तो कह रहा राम राम ताऊ। राम राम भी ना कहा, अंकल भी ना कहा करता। नंदू ने कहा रूमा राम राम जी। पूरे दिल्ली वाले बने हुए जीप आ गए हैं। हाँ आउट की। क्या बना कर इसका बना दिया काला गुलाब जामुन, फूक फूक है।
इसको बताऊंगी भी कैसे खाना होता है, वरना आप तो इसको नुका खा जाओगे। तो भाई भाभ्या उठ गई। हाँ बेटू, क्या हुआ मेरे लड्डू? ओए रे बाथरूम कर दिया भाई। ये देखो कलाकार पड़ी है अभी छोरी, कलाकार पड़ा बेटा तू भी, है ना? ओए रे के बदल दो भाई, एक बार छड़ी गई है। देखिए तो चढ़ रही, बना ले आ जा, हाँ, बना ले। दिखाइए किसा बना। देखो भाई के बना ले, लठाइए इसने। लेटू ले मम्मा मिल गई भाई ने। देखो भाई के बना ले। ओए जला दिया हाथ। ते मम्मी चाहिए भाई बेटू ने तो। ये देखो भाई, ये है जला हुआ भुना हुआ अमरूद, खांसी की दवाई, नानी के नुस्खे वाली। कच्ची परा दे इसने। चला ले। ये देखो भाई, बस तो आते उतर जाएंगे पापड़ से। उतर जाएंगे पर वो टाइम ज्यादा लग जाएगा। हाँ। बाप उठे बीबी। और बाबा देखो कुकर देखने मिल रही है। मम्मी के चिल्लाए हो? बाबा बेटा के चिल्ला मम्मी? अरे इम्मला नुनी बेदस्ती ये छिलके समेत खाया करें के नहीं। बस नानी तो गई कुकर मेरा मेरा बता दिया ना, छिलके समेत खाया मैं उतार दिए मारा हो गई केबरा राख में दवाई हो। ये भगवान है, राख दी बात नु की नु आधी अधूरी तन तो। मैंने इतना पता ना बुना और अमरूद खाया नु छिलके वाला गए एक चीज छोड़ने याद। अब यूट्यूब पे सर्च करो क्यों कर खा रहे हैं, कदे तो कुछ हो खवा दे। बावे भी खाएगी, बावे भी खाएगा बेटा अमरूद। अरे बावे खुल खुल करती है, खुल खुल कुल कुल कुल। जरा पीत गई तेरी बाबा का ये है दूसरा है, इसमें चिक्कू भी डलते हैं, सारी चीजें डलती हैं इसमें। ये देखियो अमरूद भी डलेंगे इसमें, थोड़ा कूट सी का ना अमरूदा ने, ये कूट सी का ना। कूटता पहले ही पकड़ना इसे सीधा। ये सीधा करा, इसके अंदर डाल दिए छोटे छोटे टुकड़े। बेटा तेले भी खाची देसी नुस्खे से ठीक कर देंगे हम। थोड़े दबा सी देती ना, अभी डाल लूंगी ना। वैसे भर गया ठाडे। 1 2 3 4 बस बहुत है, आ गए। अब ऊपर से कर दे बंद ही ना। सही है। ये देखियो भाई बाव्या कैसे चूसती इसको। वैसे भी मीठा लगेगा बहुत। पर मैंने नो डाउट है कि ना दबा पावे, बीज काट दी ना। बीज निकाल दिए। वो ले दे भाई क्या जूस आ गया। लो भाई खाओ, खांसी की दवाई है ये। काले इन्हों बेकार लगे थे किसा मुंह बना। एक बार तो कुछ भी खा लो बड़ा मुंह बना रहा है। अच्छा लग रहा है ना। छोटे भी नहीं, काले काले खांसी की दवाई। अपने मामा की डाले सही में मुंह में जाने कुछ भी एक देख के सब बुंडा बना जिन्होंने तो बिरयानी के केसों का दिया। इसको पकड़ो, अपने हाथ से पकड़ो लो। ये सही इसमें हैंडल सा अपने आप पे पकड़ी रहा है। मम्मा भी खा लेगी कि ठंडा हो गया बेटा इसलिए। खा ले फटाफट, दोनों माँ बेटी गुटी पड़ी है। मस्त है। खा लिखो कितना मस्त लगा। अच्छा ये देखो भाई दोनों माँ बेटी, इसका फास्ट था इसकी माँ का तो आज चल शक्कर लाई रही है, ये नमकीन ले लिया ही रुक ना रही थी। तो इसका देखो नज़ारे देख रहे, छोरी की एक रकम मानने किया कितने मजे तो गान बन रही है अपनी भाषा में। तो यार कुछ न कुछ 40 कर रही है, रुक के नहीं रोक रही, जबकि घोड़ा पछाड़ पड़ी है छोरी भी घनी गिल की गिल है, सारे ताल पड़ी है। बोलो पवन तने शंकर। 2:25 हो रही है और बाबा का खेल देखियो। इसकी माँ तो सो गई, इसका खांसी हो रही है, मंडी पड़ी है एक लिए, कदम मुंह पर ढका है, कदे कुछ जुटी पड़ी है कली। कदम मुंह ढक ले, कदे उगाड़ ले है हमारा पचंडे। हाय बेटे, अब बेटे मौजूरी है। देखो भाई इसकी हरकत देखो, मुंह ढक रही है। अरे वाह मेरे शेर, मान गए तने। हाँ
इतनी कसूती है छोरी, इतनी कसूती है देख। उत्तरी हाथ लागा हलमारी को जाकर फिर रो। मान जा बेटा तू। इसकी माँ तो सो गई थी, इसको खांसी हो रही है, थोड़ा तबीयत सी खराब है। इसके राग देखो, नींदा में भरी पड़ी है, रे मुंडी पड़ी है हाय। को मतलब नहीं। टाइम थर तक दिखाई दिया मैंने, देख लियो इस टाइम पे भी, टाइम देख लियो 2:26 हो रहे है भाई, तड़के के। और मेरा क्यों लोचा है गणी तो देखो, इनका नहीं पंडा छोड़ दी। अरे माँ बापू के ब्याह की रील नहीं इसी पी रहा है कती, पूरे दिन चल रहा है। तो भाई आज के व्लॉग की करते हैं यहीं पर एंडिंग। और व्लॉग अगर आपको अच्छा लगा हो तो खूब लाइक करना और शेयर करना, और खूब सारा चैनल को प्यार बनाए रखना, खूब सारा सब्सक्राइब करना दोस्तों, ठीक है। ओके, मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में। वीडियो पे वीडियो, व्लॉग पे व्लॉग आते रहेंगे, बहुत ही अच्छे अच्छे व्लॉग आएंगे आगे। तो ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखना चैनल पर, और खूब सारा शेयर करना। ओके दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट।